और यहाँ पे जो पहली ह्यूमन सेटलमेंट वो बताई जाती है तकरीबन कोई 10,000 साल पुरानी, लेकिन अभी भी ये दुनिया की सबसे वेल प्रिजर्व्ड और सबसे बड़ी, और जिसके साइडों पे आपको सैकड़ों की तादाद में बड़े बड़े कॉलम नज़र आएंगे। और हमारे सामने हैं जी बहुत सारे लोग इंडिया से मुझे मैसेज करते हैं कि अबरार भी कभी वेजिटेरियन भी खा लिया करें। आज हमने सैलड मंगवाया और साथ में मिंट मंगवाई है। ये है जी सलाहुद्दीन अय्यूबी का किला जो उसके दौर में बनाया गया था। कि इसके 2 गेट हैं। जब आप इंटर होते हैं तो जो अगला गेट है वो साइड पे बना हुआ है, बजाय उसको अस्सलाम वालेकुम एवरीवन एंड वेलकम बैक टू द चैनल फ्रॉम अमान, जहाँ पे आज मेरा लास्ट डे है। आज हम अमान को खैर बात कह के आगे की तरफ निकलेंगे। एक्चुअली प्लान कर रहा हूँ, पहले मैंने आपको मोस्टली जो जॉर्डन दिखाया वो साउथ साइड दिखाई है, नॉर्थ साइड पे मैं अभी नहीं गया। जो सीरिया और ऊपर जो वो फ़लस्तीन इसराइल का जो बॉर्डर है वो एरिया अभी तक हमने कवर नहीं किया। तो आज मैं प्लान कर रहा हूँ जी ऊपर नॉर्थ की तरफ जाने का, जहाँ पर एक बहुत ही हिस्टोरिकल सिटी है जरेश के नाम से, और उसके साथ है एक और जगह अजलोन, जहाँ का जो किला है वो बड़ा मशहूर है, जिसकी जो कनेक्शन है वो सलाहुद्दीन अय्यूबी के साथ जाके मिलता है। तो आज कोशिश करेंगे कि ये 2 जगह जो है ना वो आपको दिखाएं। तकरीबन यहाँ से जरेश जाते हुए हमें कुछ 50 मिनट लगेंगे। जरेश से शायद को आधे घंटे की राइड पे होगा अजलोन, और उसके बाद क्योंकि मैंने आगे जो है वो फ़लस्तीन और इसराइल की तरफ जाना है, तो मैं उनके बॉर्डर के आसपास किसी जगह पे होटल लूँगा। मैं भी अजलून में स्टे कर रहा हूँ, मुझे अभी कंफर्म नहीं है, लेकिन जब हम देखेंगे कि वहाँ पे किस टाइम हम पहुँचते हैं और कब वहाँ से फ़ारिग होते हैं उसके बाद हम डिसाइड करते हैं। तो अभी निकलते हैं, मैं हूँ और साथ में यहाँ पे अवैस भाई हैं, बाइक्स दोनों की रेडी हैं। तो चलते हैं जी, आप लोगों को जॉर्डन का नॉर्थ दिखाते हैं। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। सुभान अल्लाह जी सखर लना हाज़ा व मा कुन्ना लहु मुक़रिनीन व इन्ना इला रब्बिना लमुनक़लिबून। या अल्लाह पाक खैर खैरियत से हमारा दिन गुज़रे, बहुत अच्छा दिन गुज़रे। आज हो सकता है हमारी थोड़ी सी लंबी राइड हो, इसलिए हमें आप सबकी दुआओं की ज़्यादा ज़रूरत है। ओवरऑल मेरा यहाँ पे जो स्टे अमान में रहा है बहुत अच्छा रहा है, बहुत अच्छी सिटी है और काफ़ी इन्जॉय किया मैंने सिटी को। उसके अलावा यहाँ के आसपास के जो भी एरियाज़ अभी तक विज़िट किए हैं, और मौसम यहाँ का इतना अच्छा है यार कि सुबह दोपहर शाम आप जब भी निकलोगे ना बाइक पे, इतनी मज़े की हवा चल रही होती है और बंदा इंजॉय करता है यहाँ पे राइडिंग को। तो इसलिए अमान की दिल में ज़्यादा जगह जो है ना वो शायद इसके मौसम की वजह से भी है। अब हमें जी बोर्ड नज़र आ रहे हैं जरेश और उमेकैस के। उमेकैस बिल्कुल यहाँ की जो लास्ट सिटी या जो आखिरी आप इनका छोटा कस्बा कह सकते हैं, बिल्कुल बॉर्डर पे आता है, जहाँ से आगे आपको गोलान हाइट्स नज़र आती हैं। तो वो 3 बॉर्डर रखते हैं वहाँ पे, जॉर्डन का, फ़लस्तीन इसराइल का और साथ में सीरिया का। लेकिन हम हो सकता है उमेकैस तक तो ना जाएं, पर जरेश और अजलोन जो है ना ये 2 जगह आपको ज़रूर दिखाएंगे। तो अभी हमारा जो सारा अगला सफ़र होगा वो आप देखेंगे कि थोड़ा सा वो हिली एरियाज़ आ रहे हैं, तो बड़े अच्छे अच्छे और ख़ूबसूरत व्यूज़ रास्ते में आते जाएंगे।
फाइनली जी तकरीबन कोई 40 मिनट की राइड के बाद हम लोग जरेश में इंटर हो चुके हैं। राइड बहुत मज़े की रही और इतनी ट्रैफिक नहीं थी, इसको खूब जो है ना इंजॉय किया है। ज़रा कर्व शर्व पे जो है ना मज़े लेते हुए यहाँ पे पहुँचे हैं। सिटी की एंट्रेंस तो बड़ी अच्छी है, साइडों पे जो है वो चारों तरफ जो है वो फूल वगैरह जो है वो बेच रहे हैं, पौधे, तो ग्रीन सिटी लग रही है थोड़ी बहुत। बाकी अभी जाके देखते हैं तो पता चलता है। ये आ गया जी जुलून सिटी सेंटर और लेफ़्ट साइड पे आप देख रहे हैं सारी हिस्टोरिकल बिल्डिंग्स जो हैं वो स्टार्ट हो गई हैं यहाँ पे। बहुत बड़ा एरिया है, देखते हैं कि इसकी एंट्रेंस किधर है। गूगल मैप से ही अभी तो मैंने देखा है, इससे तो लग रहा था कि यहाँ पे हमें अच्छा खासा टाइम लगेगा सारा सिटी देखने में, एक्सप्लोर करने में। ये लग रही है जी इसकी एंट्रेंस। हम लोग जी जेरिश के रूइंस वाला जो एरिया है वहाँ पे इंटर हो चुके हैं। अभी पीछे हमने टिकट लिया है। थोड़ा सा बताता चलूँ कि तकरीबन कोई 10 जेडी मेरे ख्याल में कोई 15 को डॉलर के आसपास बन जाती है, लेकिन अगर आपके पास जॉर्डन पास है तो वो फ्री है। और यहाँ पे जो पहली ह्यूमन सेटलमेंट वो बताई जाती है तकरीबन कोई 10,000 साल पुरानी, लेकिन आज जो सिटी के अंदर जो रूइंस हैं वो मोस्टली ग्रीक्स और रोमन टाइम्स की हैं, 2री सेंचुरी 3री सेंचुरी से लेके मैक्सिमम 8वीं सेंचुरी तक, क्योंकि बाद में मुस्लिम यहाँ पे आ गए थे। और यहाँ पे 749 में जो सी ऑफ गलीली है उसके पास में एक ज़लज़ला आया था, जिसकी वजह से ये जॉर्डन वाला एरिया और साथ में पैलेस्टाइन फिर सीरिया यहाँ पे बहुत ज़्यादा नुकसान पहुँचा था। बहुत बिल्डिंग्स जो थी वो गिर गई थी, लेकिन अभी भी ये दुनिया की सबसे वेल प्रिजर्व्ड और सबसे बड़ी हिस्टोरिकल साइट है इटली के बाहर, तो इसलिए इसे कहते हैं जी पोम्पे ऑफ मिडल ईस्ट। तो आज हम आपको जाके जी थोड़ा सा अंदर से दिखाते हैं और कोशिश करते हैं कि इसको अच्छी तरह कैप्चर करके दिखा सकें। इस सिटी की एंट्रेंस जो है वो बहुत खूबसूरत, आप जैसे इंटर होते हैं एक बड़ा खूबसूरत सा आपको गेट जो है नज़र आता है, जिसे हाद्रियन आर्च कहते हैं, क्योंकि ये जो रोमन किंग था हाद्रियन उसकी शान में बनाया गया था। और बिल्कुल इसके साथ आपको एक नज़र आएगा जिस तरह रेस ट्रैक होता है जिसे हिपोडोम कहते हैं। और यहाँ पे शारियट के नाम से वो एक, जिस तरह वो घोड़े नहीं दौड़ाते, पीछे उन्होंने बगी बांधी होती है और उनकी रेसें वगैरह होती थी, वो उसे रोमन में आई थिंक वो शैरियट कहते हैं। तो यहाँ पे उसकी जो वो रेस हुआ करती थी, तकरीबन कोई 15 से 20 हज़ार लोग जो है ना वो यहाँ पे बैठ सकते थे। अभी तो बहुत छोटा सा एरिया है क्योंकि ये टाइम के साथ साथ आई थिंक बहुत जो है ना वो डैमेज हो गया था, तो गिर गया था, लेकिन फिर भी लग रहा है कि यहाँ पे आज के टाइम पे भी कोई 1000-1500 लोग जो है ना वो बैठ सकते हैं। यहाँ पे जब आप लोग इंटर होते हैं तो सबसे जो इम्प्रेसिव साइट आपको मिलेगी वो है जी प्लाज़ा, जिसे कहते हैं जी ओवल प्लाज़ा, और जिसके साइडों पे आपको सैकड़ों की तादाद में बड़े बड़े कॉलम नज़र आएंगे। और बिल्कुल साथ जो है वो एक रोड जा रही जो यहाँ की मेन स्ट्रीट है, और वो भी पूरी की पूरी सजी हुई है उन कॉलम से। और आगे जितनी भी हिस्टोरिकल साइट्स हैं वो उसकी साइड्स पे जो है वो बनी हुई हैं। लेकिन इसके बिल्कुल साथ टॉप पे बना हुआ है जी टेम्पल ऑफ ज़ोइस। मैंने और भी वीडियोज़ में उसकी थोड़ी डिटेल और हिस्ट्री वगैरह बताई है आप लोगों को, स्पेशली जब मैं सीरिया वगैरह गया था, तो इसलिए मैं बहुत ज़्यादा डिटेल में नहीं जाना चाहता। और बिल्कुल उसके साथ में जी साउथ थिएटर है। इस सिटी के अंदर 2 थिएटर है, एक साउथ की साइड पे और एक नॉर्थ की साइड पे है।
जब ये सिटी बनी थी तो ये वन ऑफ़ द मोस्ट इम्प्रेसिव रोमन सिटी भी आप इसे कह सकते हैं। लेकिन आज यहाँ पे आपको बहुत ज़्यादा जो है वो सिर्फ कॉलम्स इधर उधर नज़र आएंगे। जो बाकी बिल्डिंग्स थी, फॉर एग्जांपल यहाँ पे बहुत ज़्यादा आपको चर्चेज़ मिलेंगे, मस्जिद्स हैं उमायद खिलाफत के दौरान जो बनी थी, उसके अलावा सिनागॉग हैं, तो उनकी आपको मोस्टली जो है वो र्यून्स ही नज़र आएंगी। उसके अलावा हार्डली कोई बिल्डिंग्स यहाँ पे नज़र आएगी। लेकिन कॉलम्स जो है ना, आप इसे ये भी कह सकते हैं कि सिटी ऑफ कॉलम्स हैं। चारों तरफ आपको कॉलम्स ही कॉलम्स नज़र आते हैं। तो मैंने कोशिश की कि आपको एक छोटा सा जो है ना इस जगह का ओवरव्यू दे सकूँ। और अभी हम निकलते हैं यहाँ से और आगे जो है वो अजलून की तरफ जाना है। वहाँ पे जो खूबसूरत कैसल है वो आपको दिखाएंगे, ख़ुद भी देखेंगे। लेकिन हो सकता है हम यहाँ पे एक छोटा सा स्टॉप और लें। हम लोगों ने जी यहाँ पे एक छोटी सी ब्रेक ले ली है। यहाँ पे गर्मी जो है वो अमान से थोड़ी ज़्यादा है, इसलिए बॉडी जो है ना, जब आप पहुँचते हो ना किसी ठंडी जगह पे बैठते, फिर कहते हैं कि बंदा यहाँ से हिले ना। हमारे सामने है जी बहुत सारे लोग इंडिया से मुझे मैसेज करते हैं कि अबरार भी कभी वेजिटेरियन भी खा लिया करें। आज हमने सैलड मंगवाया और साथ में मिंट मंगवाई है। हमारे पास दूसरा नॉन वेजिटेरियन, उसको हम साइड पे रख देते हैं, लेकिन चलो दिखा देते हैं। नॉन वेजिटेरियन जो है ना, ये केबाब्स वगैरह हैं यहाँ पे यार, हर रोज़ केबाब मिलते हैं। मैं तो तंग आ गया हूँ केबाब खा खा के, इसलिए मैंने सैलड मंगवाया है। ये अवैस भाई के लिए है। तो हम करते हैं जी यहाँ पे बैठ के अपना लंच। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम। यहाँ पे तकरीबन हम लोगों ने को 1 घंटा जो है वो ब्रेक ली है कि थकावट ऐसी हुई है कि यार कुछ ना पूछे। मेरे ख्याल में हम लोगों ने अभी जो है वो यही रूट लेना है। अवैस भाई को आगे लगाते हैं, मैं इनको फॉलो ही करता हूँ। यहाँ से तकरीबन कोई 35-40 मिनट की राइड है, कोई 20 किलोमीटर के आसपास बनता है अजलोन। एड्रेस तो सीधा जो है वो कैसल का ही डाला है, तो 40 मिनट में आई थिंक हम लोग वहाँ पे पहुँच जाएंगे। इतना ज़्यादा दूर नहीं है। अच्छी खासी बड़ी सिटी है यार ये अजलोन। मैं सोच रहा था शायद छोटा शहर होगा, लेकिन आई थिंक कोई 2-3 लाख के करीब जो है वो इनकी पॉपुलेशन है। जिस तरह बिल्डिंग्स नज़र आ रही हैं चारों तरफ, कि हम लोग बिल्कुल अभी सिटी के मिडल में आए। ये जो र्यून्स थी ये सेंटर में है, तो इसके चारों तरफ जो है वो बाकी सिटी है अभी नया वाला जो है। और ये आ गया जी अजलून सिटी। ये भी सारा अप एंड डाउन है, ऊपर नीचे बना हुआ सिटी है। लेफ़्ट साइड पे एक मस्जिद आ गई है, अभी राइट साइड पे है। हमने सिटी सेंटर से ही गुज़र के जाना है, क्योंकि किले का जो रास्ता है वो वहीं से अंदर से गुज़र के जाता है। तो कोशिश करेंगे कि आपको थोड़ा सा जो वो सिटी सेंटर भी यहाँ का दिखा दें। देखते हैं किस तरह का है। हम लोग जी फंस गए हैं यहाँ के सिटी सेंटर में। हर तरफ जो है वो ट्रैफिक ही ट्रैफिक है। छोटा सा एरिया है, लेकिन लोगों की वो इधर उधर गाड़ियाँ खड़ी होने की वजह से ना, जो बड़ी गाड़ियाँ हैं मसलन ये सामने है वैगन, ये इधर उधर जब खड़ी हो जाती तो बस फिर गए आप।
बड़ी हाइट है यार यहाँ पे हर रोड की। हम लगता है यहाँ के फ्रूट मार्केट में घुस गए हैं, जिसकी वजह से ना मैं थोड़ा सा यहाँ पे टाइम लग रहा है। यहाँ से जी फर्स्ट टाइम कैसल नज़र आ रहा है, वो सामने ऊपर टॉप पे। बड़ी कमाल की लोकेशन है। लगता है कि पार्किंग के यहाँ पे इश्यूज़ हैं, जिसकी वजह से लोगों ने ये पूरी रोड के ऊपर इधर उधर खड़ी की है। उम्मीद है कि आगे हमें मिल जाएगी किसी ऐसी जगह पे जहाँ पे कोई नज़र भी रख सके बाइक के ऊपर ना। सो ये एंट्रेंस है और यहाँ पे किसी जगह पे भी हमें खड़ी करनी है। ये है जी सलाहुद्दीन अय्यूबी का किला, जो उसके दौर में बनाया गया था। और इस किले को बनाने का मकसद, एक तो आपको आइडिया हो गया कि हम जो है वो काफ़ी हाइट गेन करके यहाँ पे आए। तो ये तकरीबन कुछ 1150 मीटर की हाइट पे है और यहाँ से आप पूरे एरिए को नीचे जो है वो देख सकते हैं। और इसका मकसद भी ये था कि यहाँ से, क्योंकि दूसरी साइड पे जॉर्डन वैली की होते थे क्रूसेडर की, उनके ऊपर नज़र रखी जा सके और मिस्र से लेके आगे दमिश्क तक का जो रूट था वो मुसलमानों जो है ना उसके ऊपर टोटल इनका कंट्रोल होना चाहिए। तो इस वजह से ये कैसल बनाया गया था। एक और इसकी जो है ना अहमियत थी, क्योंकि उस दौर में कबूतरों को यूज़ किया जाता था चिट्ठियाँ वगैरह एक जगह से दूसरी जगह भेजने के लिए। तो कबूतर यहाँ पे आके रुकते थे, यहाँ से पैगाम लेके फिर अगले कैसल तक आना जाना। तो ये एक बड़ा इम्पॉर्टेंट स्टॉप हुआ करता था उनके। मौजूदा कैसल ये जब बनाया गया था सलाहुद्दीन अय्यूबी के दौर में, तो इसके 4 टावर्स होते थे। लेकिन बाद में जब ममलुक्स आए तो उन्होंने इस कैसल को जो है ना थोड़ा सा एक्सटेंड किया, एक टावर और ऐड किया। क्योंकि ममलुक्स आने से पहले जो मंगोल्स थे उन्होंने कैसल, क्योंकि यहाँ पे मंगोल्स भी एक्चुअली आ चुके हैं, तो उन्होंने इस कैसल को जो है वो काफ़ी हद तक जो नुकसान पहुँचाया था। तो इसका जो रिपेयर वगैरह का काम था वो ममलुक्स के टाइम पे और फिर बाद में ऑटोमन्स के कंट्रोल में ये कैसल रहा। तो अभी चलते हैं और आपको अंदर से दिखाते हैं। हम लोग जो अभी कैसल के अंदर इंटर हो गए हैं और एक्चुअली जो पहला गेट है और दूसरा गेट उसके दरमियान में छोटी सी सीढ़ियाँ बनी हैं कि इसके 2 गेट हैं। जब आप इंटर होते हैं तो जो अगला गेट है वो साइड पे बना हुआ है, बजाय उसको सीधा बनाने के, ताकि पीछे से आप ज़ोर लगा के भाग के आएँ या कुछ भी कोई लकड़ी लेके आएँ या कुछ इस तरह की चीज़ लेके आएँ तो आप उस गेट को खोल ना सकें। और दूसरी, इन दोनों गेट्स के दरमियान जो ऊपर जाने का रास्ता है वो इतना छोटा है कि यहाँ पे हार्डली 5 से 10 बंदे 15 बंदे मैक्सिमम कर लें तो बहुत ज़्यादा लोग यहाँ पे खड़े भी नहीं हो सकते, ताकि उसको जो है ना गेट ज़ोर लगा के खोल सके। तो ये एक बड़ा जो है इम्पॉर्टेंट सिक्योरिटी के लिहाज से पॉइंट था। उसके अलावा यहाँ पे आप दीवारों में देखेंगे छोटे छोटे से सुराख किए हुए हैं जहाँ से तीर मारने के लिए या नेज़े मारने के लिए जगह वगैरह बनी हुई थी। तो आगे चलते हैं, आगे देखते हैं कि और क्या इंटरेस्टिंग चीज़ें देखने को मिलती हैं। हम लोग जी अभी कैसल के अंदर हैं और बहुत ही मैसिव किस्म की कंस्ट्रक्शन जो है वो यहाँ पे हुई है। अगर आप दीवारों को देखें तो एटलीस्ट कोई मीटर
के करीब उनकी थिकनेस है, क्योंकि कुछ जगहों पे सुराख हुए हैं, वहाँ से नज़र आ रहा है आपको। और यहाँ पे इतनी ठंडक है, लग ही नहीं रहा कि आप किसी जो है वो गर्म रीजन में खड़े हैं। उसके अलावा साइडों पे आप देखें तो ये आपको मुख्तलिफ़ किस्म के पत्थर नज़र आएंगे। ये पत्थर वो होते थे जो फेंके जाते थे। यहाँ पे उन्होंने एक मॉडल के तौर पे तस्वीर भी बनाई है कि जिस तरह की वो कैनन यूज़ करते थे, कि जहाँ पे वो पत्थर पीछे रख के और उसको फेंकते थे। हम लोग जी फाइनली कैसल के टॉप पे पहुँचे हैं। और जब आप ऊपर पहुँचते हैं तो आपको आइडिया होता है कि क्यों इस कैसल की लोकेशन जो है वो इतनी इम्पॉर्टेंट है। एक तो ये कि इस जगह पे बना हुआ है कि चारों साइडों पे पहाड़ जो हैं वो इसको नेचुरल प्रोटेक्शन दे रहे हैं, कि कोई रास्ता नहीं है क्लाइंब करके ऊपर आने का, तो इसलिए जो भी दुश्मन आएगा उसके लिए बड़ा टफ होगा इसको फ़तह करना। और दूसरी चीज़ ये है कि यहाँ से क्लियर व्यूज़ दूर दूर तक नज़र आ रहे हैं। एक्चुअली जो हमें बताया गया है, जो लिखा हुआ है उसके मुताबिक क्लियर डेज़ में, क्योंकि आजकल जो है वो हेज़ काफ़ी ज़्यादा है, लेकिन अगर हेज़ ना हो तो आप नाब्लूस और जेरूसलम तक यहाँ से देख सकते हैं। नीचे जॉर्डन वैली के व्यूज़ यहाँ से अभी भी क्लियर आ रहे हैं। दूसरी साइड पे अजलून जो सिटी है वो उसका बड़ा खूबसूरत सा व्यू आ रहा है। तो यहाँ पे जब बाद में ममलूक्स आए और फिर ऑटोमन्स आए तो उनकी आर्मीज़ यहाँ पे हमेशा जो वो स्टेशंस होती थी, उन्होंने यहाँ पे गैरिसन बनाया हुआ था ताकि वो आसपास के एरियाज़ को देख सकें। तो ये हमेशा जो है वो एक बड़ा स्ट्रेटजिक पॉइंट रहा है। जितनी भी यहाँ पे सल्तनतें यहाँ से गुजर के जाती थी, तो कोशिश की है कि आपको थोड़ा सा जो है ना वो कैसल अच्छी तरह से दिखा सकें। उम्मीद करता हूँ कि आप लोगों को पसंद आया होगा। और अभी निकलते हैं जी यहाँ से। अहलन व सहलन, वेलकम। ये देखें जी, अवैस भाई के हाथ में शतूत और चेरीज़। एक्चुअली हम लोग आए थे यहाँ पे चाय पीने के लिए, तो ये चाय है। अब ये नहीं मुझे समझ लग रही कि हम कॉफ़ी, तो ये हमारा कम्बिनेशन क्या बनेगा। लेकिन चेरीज़ और ये चक्कर शतूत जो है ना वो बड़े मज़े के लग रहे थे। मैंने कहा कि ये जो है ना लेके आते हैं, फ्रेश लग रहे हैं इसी एरिया के। ये लाइक आज ही उतारे हैं उन्होंने। चलें जी, अब टाइम हो गया यहाँ से निकलने का और साथ में कोई होटल ढूंढने का, ताकि आज रात जो है ना हम यहाँ पे किसी जगह पे गुजार सकें। यहाँ पे मैंने एक होटल देखा है जी, बिल्कुल पास में है, कुछ 15 मिनट की राइड है। रिव्यूज़ तो उसके गूगल पे अच्छे थे, booking.com से मैंने चेक कर लिया। तो अगर अच्छा हुआ तो वहाँ पे नाइट स्टे कर लेंगे, ना हुआ तो कोई और ढूंढ लेंगे। टाइम हमारे पास है, लेकिन बेस्ट हो जाएगा अगर वही अच्छा हो तो फिर जो है हमें इधर उधर घूमना फिरना नहीं पड़ेगा। बड़ा ज़रखेज़ एरिया है यार। यहाँ पे फ्रूट्स और पता नहीं क्या क्या चीज़ें उन्होंने यहाँ पे लगाई हुई हैं। देखिए ना, घरों के अंदर लोगों ने बाग बनाए हुए हैं। ये लगे हुए हैं जी अंगूर और जैतून। ये आ गया जी सामने एक छोटा सा गांव। आई थिंक इसी गांव में ही किसी जगह पे घर होना चाहिए।
एक्चुअली ये कोई होटल नहीं है, बल्कि आप कह सकते हैं कि बेड एंड ब्रेकफास्ट टाइप गेस्ट हाउस कह सकते हैं कि है। बकौर इंटरनेट के तो हम यहाँ पे पहुँच गए हैं। अब इनमें से कौन सा घर है, हो सकता है ये तो नहीं यार, ये ऊपर वाला घर लग रहा है मुझे। है बोर्ड वगैरह कोई भी नहीं लगा हुआ। हाँ ये ऊपर वाला है। यही लग रहा है। इसके बाहर इतनी गाड़ियां खड़ी हैं ना, जगह तो अच्छी लग रही है। ये देखें, इन्होंने अंजीर भी लगाया हुआ बाहर, अंजीर भी लगा हुआ बाहर। पूछ लेते हैं अभी इनसे ना। फोटो तो यही है, एड्रेस भी यही है, बाहर गाड़ियाँ भी 3-4 खड़ी हुई हैं। रूम हमें जी यहाँ पे मिल गया है, और एक बार मैंने चेक किया, लेकिन वो कह रहा है कि हम उसको थोड़ा सा साफ़ सुफ करके फिर आपको दिखाते हैं, तो वो तो आपको दिखा देते हैं। लेकिन यहाँ पे अवैस भाई खड़े हैं, उनका शुक्रिया अदा करते हैं। बहुत शुक्रिया आपकी मेहमान नवाजी का, और खैरियत से पहुँचे जी अमान वापस। मेरे ख्याल में कुछ और गेस्ट यहाँ पर आ गए, तो आप अपनी बाइक को थोड़ा सा नया पीछे कर लें ताकि उनके लिए। अस्सलाम वालेकुम। चलिए इमरान, बहुत शुक्रिया आपके आने का। फिर फैसलाबाद मुलाकात होगी। 2 महीने से आपका वेट कर रहे थे कि आप कब आते हैं। आप हमारे सऊदी अरब चले गए। इट वॉज वेरी नाइस टू सी यू। थैंक यू सो मच जी, बहुत शुक्रिया। जहाँ रहें खुश रहें, दुआ में याद रखें। बहुत शुक्रिया। डू द गुड जॉब, डू द गुड वर्क। आई मीन पीपल लव यू, कोशिश सो करें, गॉड लव्स यू टू आल्सो। थैंक यू जी, थैंक यू। अल्लाह हाफ़िज़। ये है जी मेरा रूम, जहाँ पे मैं आज की नाइट स्टे करूँगा, और इसके मैंने पे किए हैं तकरीबन कोई 30 से लेके $32 बन जाते हैं जब उसको जॉर्डेनियन करेंसी को कन्वर्ट करते हैं। छोटा सा रूम है लेकिन साफ़ सुथरा है, और साथ जो अटैच वॉशरूम इसमें बस नहीं है, लेकिन वो भी बिल्कुल पास में ही है। 2 रूम, एक और फ्रेंच कपल है, उनके साथ जो है वो वॉशरूम शेयर कर रहे हैं। बाकी यहाँ पे बैठने की बाहर बड़ी खूबसूरत अच्छी पुरसकून सी जगह है, तो अभी मैं बाहर बैठा हूँ, इंजॉय करते हैं अपनी इवनिंग, और कुछ जो काम करना है वो काम करते हैं। उम्मीद करता हूँ कि आप लोगों को मेरा ये ब्लॉग पसंद आया होगा, और अगर पसंद आए तो लाइक, सब्सक्राइब और शेयर का बटन दबाना ना भूलिएगा। दुआ में याद रखिएगा। अगले व्लॉग में हो सकता है जी हम एक नया बॉर्डर क्रॉस करके आप लोगों को अगली कंट्री दिखाएं। तो तब तक के लिए अल्लाह हाफ़िज़।